सो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो अभी आ गए गाइस दुकान पे। थोड़ी देर रुकने के बाद इरफान भैया आ गए थे लेने के लिए, तो फिर निकल गए काम के लिए। तो गाइस अभी पहुंच गए काम पे और अपने साथ है इरफान भाई और शाहरुख भाई। आज करनी थी गाइस हमारे को रिपेयरिंग। ऐसे ही कांच लगाने के लिए हर फ्लैट में यहाँ ऐसे फोड़ दिए गए थे, तो उसकी रिपेयरिंग करनी थी हमारे को। गाइस हो गई थी भी पूरी रिपेयरिंग होने के बाद निकल गए घर के लिए। के बाद पहुंच गए घर पे। तो गाइस व्लॉग को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। यही था मेरा आज का व्लॉग। बाय बाय।